नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने जा रही हूँ एक ऐसे कंडीशन के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। बहुत ज़्यादा लोग इस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं। ये प्रॉब्लम क्या है कि मेरे पास कई पेशेंट्स आते हैं जो ये बोलते हैं कि जैसे ही हम सुबह उठते हैं तो हमें लगातार कई सारी छींकें आती हैं। तो इसके पीछे जो कॉज है वो है एलर्जिक रिनाइटिस, यानी कि आपकी जो नेज़ल म्यूकस मेम्ब्रेन है उसकी इन्फ्लेमेशन या इरिटेशन। तो इसके लिए होम्योपैथी में एक बहुत अच्छी मेडिसिन है जो इस कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। ये मेडिसिन है रस्टॉक्सिकोडेंड्रॉन 30। इस मेडिसिन के 2 ड्रॉप्स आपको 1 स्पून ऑफ वाटर में मिक्स करके दिन में 3 बार लेने हैं। अगर आप इसको रेगुलरली लेंगे तो आपको इस प्रॉब्लम से बहुत जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। थैंक यू सो मच।